नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो ग्रिलिंटस सिरप का रिव्यू। ग्रिलिंटस सिरप वार्डेक्स फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। वो मशहूर है। ये मशहूर है अपने गुणों के कारण। ये वेट कफ, ड्राई कफ, स्मोकिंग कफ, एलर्जिक कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है दोस्तों। इसके अलावा कॉमन कोल्ड, ब्रोंकाइटिस के इलाज में उपयोगी है। सभी प्रकार के कफ के इलाज की बेमिसाल दवा है दोस्तों। ये एलर्जिक कंडीशन जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना आदि के इलाज में भी कारगर है। ये कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है, एंटीटसिव है। 100 ml की बोतल में आता है। ग्लास की बोतल है, संभाल के हैंडल करें दोस्तों। ये आकर्षक ऐसे कार्टून में आता है। ये लोगो देखिए यहाँ पे और यहाँ पे। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल ग्रिलिंटस सिरप खरीदा है। बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 86 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है दोस्तों। जानते हैं इसका कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्रीमियम मिल सके। इसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फन, क्लोरफेनरामाइन मैलेट, गुआफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड। डेक्स्ट्रोमेथर्फन ड्राई कफ को कम करता है। क्लोरफेनरामाइन मैलेट कॉमन कोल्ड के जो सिम्टम्स है उससे राहत देता है, एलर्जिक कंडीशन से राहत देता है। ये बेस्ट एंटी एलर्जिक है, रनी नोज, वाटर आइज और स्नीजिंग का सही उपचार करता है। यह नॉन नार्कोटिक कफ सप्रेसेंट सिरप है। गुआफेंसिन कफ एक्सपेक्टोरेंट है, एंटीटसिव है। अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट है दोस्तों। इसका साइड इफेक्ट है स्टमक अपसेट। इसका फ्लेवर और टेस्ट दोनों एक्सीलेंट है, इसी कारण बच्चे और बड़े इसे बहुत पसंद करते हैं और दवाई का कोर्स पूरा करने में सहायता होती है। इसे बच्चों से दूर रखिएगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल ख़त्म कर सकते हैं। अडल्ट डोज है 1 चम्मच 3 या 4 बार। 1 चम्मच मतलब 5 ml। और बच्चों में कम मात्रा में देना है। कम मात्रा में मतलब डॉक्टर के हिसाब से। डॉक्टर आयु और वजन के हिसाब से डोज तय करता है। इसे 2 साल के कम बच्चों में इस्तेमाल ना करें। ये शेड्यूल एज्ड रखें, इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदें। सभी एक्सपर्ट डॉक्टर्स इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। ये सेफ है, इफेक्टिव है, सस्ता भी है। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।